हेलो गाइस, वेलकम टू डे 2 ऑफ पोस्टिंग एवरी डे टिल 2025 एंड्स। आज है गणेश चतुर्थी। हमारे घर बनने वाली ये प्रसाद की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर। पहले कोकोनट एंड जैगरी को अच्छे से मिक्स करना है। फिर इसमें हम डालेंगे काला तिल और पुद्दुल, आई एम नॉट श्योर इसको हिंदी में क्या बोलते हैं। और फिर ऐड करें पतला पोहा एंड देन अच्छे से मिक्स करके इसके ऊपर घी डालें। ये वीडियो मुझसे गलती से स्लोमो में रिकॉर्ड हो गया है। और यहाँ मेरी मम्मी बना रही है डिलीशियस सा डोसा। हमने मोदक बनाने का भी ट्राई किया है, जिसका वीडियो मैं नेक्स्ट व्लॉग में अपलोड करूँगी। सो डोंट फॉरगेट टू फॉलो कैनवास एंड फ्लेवर्स एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।